पोल्यूशन के बीच में, जहां इंडस्ट्रियल पोल्यूशन है, ऑटोमोबाइल का पोल्यूशन है, अलग अलग तरह से अलग अलग पोल्यूशन और अलग अलग समय जो अलग अलग पेड़ पौधों के ये जो पराग आते हैं, इनके बीच में हमें तो खुशी मिलती है, बहुत से लोगों को इन्हीं से एलर्जी हो जाती है। तो सारे संसार को हम बदल सके या ना बदल सके, इंडिया टीवी पर अपने आप को बदलिए हमारे साथ, और आप जितना कोशिश हो सके अपनी तरफ से प्रयत्न पुरुषार्थ कीजिए इस प्रकृति को अच्छा बनाने का। नहीं तो इसके बीच में जीने के लिए भी एक माध्यम है भुजंगासन, शलभासन, कि आप योग कीजिए, आयुर्वेद का उपयोग कीजिए, सुबह सुबह हल्दी, अदरक, तुलसी, इसी के रस को निकाल के शहद मिला के पी लीजिए, आपके फेफड़े 100 साल तक अच्छे रहेंगे। हुसैन भाई, अगला चैप्टर ले लो आप। स्वामी जी, प्रदूषण की वजह से लोगों को खांसी की बहुत दिक्कत होती है, जाहिर ये भी लंग से जुड़ा मामला है, और सूखी खांसी की शिकायत बहुत हो रही है। तो बहुत से लोग तो खांसी आने के बाद ठीक से खांस भी नहीं कर पाते, जिसे ड्राई हेकिंग कफ कहा जाता है। बहुत बेचैनी होती है, बहुत ज़्यादा उलझन होती है। तो जब ड्राई हेकिंग कफ हो किसी को, तो ऐसी सूरत में इसे कैसे ठीक किया जाए? ये ड्राई कफ के लिए ना ये बड़ी अच्छी है। साक्षी महाराज जैसे महापुरुष जो बहुत भाषण देते हैं, आप महाराज जी इसको चूस लिया करो, बड़ा जबरदस्त है ये। इसको बोलते हैं कंठामृत। कंठामृत, लवंगादिवटी, खदिरादिवटी या लौंग, इलायची, मुलेठी, इसको चूसने से सूखी खांसी ठीक हो जाती है। या सीतोपलादी चूर्ण, त्रिकोटू चूर्ण और स्वासारी चूर्ण, ये 3 तरह के हम देते हैं। तो जिसको जैसी हो, बिल्कुल सूखी और बहुत नाजुक प्रकृति हो तो सीतोपलादी, थोड़ा सूखी खांसी के साथ अंदर बलगम भी जमा हुआ हो तो त्रिकुटवा, और नहीं तो स्वासारी पाउडर है, उसको शहद के साथ आधा 1 ग्राम खा लेते हैं। खाने में स्वाद भी अच्छा है महाराज जी, बहुत अच्छा तो ये सूखी खांसी भी दूर हो जाएगी। हम सीधे लेट जाते हैं महाराज जी, और सीधे लेट करके आज हम खड़े होकर के भी आसन कर रहे थे, सूर्य नमस्कार कर रहे थे, बैठ करके भी उल्टे लेट के, सीधे लेट के। अब इनमें से थोड़े से भी आसन रोज करते रहेंगे तो फेफड़ों से लेकर के फेफड़ों तक ही सीमित नहीं रह जाता पोल्यूशन, वो ब्लड के साथ घुल के पूरी बॉडी में जाता है हुसैन भाई। इसलिए पोल्यूशन का असर केवल फेफड़े तक ही होता है ऐसा नहीं है, उसका हार्ट पर, लिवर पर, किडनी पर, पूरी हड्डियों पर, ब्रेन पर, स्किन पर, पूरे शरीर पर पोल्यूशन का असर आता है हुसैन भाई जी। बिल्कुल। और योग पूरे शरीर को शुद्ध बनाता है, स्थूल सूक्ष्म कारण शरीर चित्त चेतना आत्मा को पूरा पवित्र कर देता है।